हाँ जी, गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, गुड इवनिंग टू ऑल। गुड इवनिंग टू ऑल। So you are watching our YouTube channel Vardhman Career Place and current affairs sessions ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਇਸ ਵੀਕ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਰਹੇ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਜੁਲਾਈ 9th ਆਫ ਜੁਲਾਈ ਤੱਕ ਦੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਰਹੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆਲ ਕੰਪੀਟੀਟਿਵ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪਫੁਲ ਹੋਣਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਰਿਸਪੋਂਸ ਕਰੀ ਚੱਲਿਓ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਆਨਸਰਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖੋ, ਆਓ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹੂ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਅਪੁਆਇੰਟਡ ਐਜ਼ ਅ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਆਫ ਫੈਟਫ? ਸਰ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਫੈਟਫ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਫੈਟਫ ਦੀ ਫੁੱਲ ਫਾਰਮ ਹੈ, ਇਸ ਦਾ ਐਕਰੋਨਿਮ ਹੈ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਐਕਸ਼ਨ ਟਾਸਕ ਫੋਰਸ। ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਐਕਸ਼ਨ ਟਾਸਕ ਫੋਰਸ। ਸੋ ਇਹ ਫੈਟਫ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਰਜੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਸਟ ਮੰਥ ਇਸਨੇ ਗ੍ਰੇ ਲਿਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਟੌਪ 'ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਸੀਗਾ, ਤਾਂ ਗ੍ਰੇ ਲਿਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਐਕਸ਼ਨ ਲਿਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਉੱਪਰ। ਔਰ ਇਸਦਾ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਕਿਸ ਨੂੰ ਅਪੁਆਇੰਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ ਰਾਜੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਕਿਹੜਾ ਆਨਸਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਯੈਸ, ਵਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਦ ਆਨਸਰ ਆਫ ਦਿਸ ਕੁਐਸਚਨ? ਦੱਸੋ ਯੈਸ। Surjeet Navrat, Surinder D. So it's not D, it's a T Raja Kumar. So T Raja Kumar has been appointed as the new president of Financial Action Task Force. Okay, so A is the option. Next question dekho. Second question. Nari Ko Naman Scheme. ਨਾਰੀ ਕੋ ਨਮਨ ਸਕੀਮ, ਇਹ ਸਕੀਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿਸ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ? ਔਰ ਨਾਰੀ ਕੋ ਨਮਨ ਸਕੀਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਵਿਮੈਨ ਇੰਪਾਵਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਵਿਮੈਨ ਇੰਪਾਵਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਕਿਸ ਸਟੇਟ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਇਹ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ? ਯੈਸ, ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸੁਰਜੀਤ, ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼। So Himachal Pradesh is the right answer. Himachal Pradesh ne recently a scheme launch kiti hai jis de tehat Himachal Transportation Services de vich 50% concession jehda hai oh ladies nu ditta jauga, yani ki 50% de kiraye de naal oh safar karan gi. Next dekho, recently kis nu appoint kita gaya CEO of the Pin Interest Corporation company? ਪਿਨ ਇੰਟਰਸਟ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਸੀਈਓ ਇਹ ਕਿਸ ਨੂੰ ਅਪਾਇੰਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ? ਯੈਸ, ਹਾਂਜੀ ਦੱਸੋ ਰਾਜੇ। ਸੋ ਪਿਨ ਇੰਟਰਸਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਵਾਂ, ਪਿਨ ਇੰਟਰਸਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਈਮੇਜ ਸਰਵਿਸ ਔਰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਸਰਵਿਸ ਇਹ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਟਸ ਅ ਈਮੇਜ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ, ਈਮੇਜ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਐਂਡ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਸਰਵਿਸਿਸ ਇਹ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਪਲੇਟਫਾਰਮ।
ठीक है. सो पिन इंटरेस्ट इज अ प्लेटफॉर्म विच डील्स विद द इमेज शेयरिंग एंड सोशल मीडिया सर्विसेज. और रिसेंटली इज द सीईओ अपॉइंट किया गया है किसनू, बेन सिल्बरमैन. सो बेन सिल्बरमैन जड़ा है इसने बिल रेडी नू रिप्लेस किया है एंड ही हैज बीन अपॉइंटेड एज द न्यू सीईओ ऑफ द पिन इंटरेस्ट. यस एग्जैक्टली. नेक्स्ट देखो, रिसेंटली क्यूएस QS जड़ा है क्वैकरली साइमंड्स, एक ब्रिटिश पब्लिशिंग एजेंसी है, ये हर साल वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स जड़ी है वो रिलीज कर दी है. तो QS के द्वारा बेस्ट स्टूडेंट्स सिटीज रैंकिंग 2023 ये रिलीज की गई है, जिस दे विच केड़ी इंडियन सिटी ने टॉप किया है. केड़ी इंडियन सिटी ने टॉप किया है? यस, वो है मुंबई. सो मुंबई हैज टॉप एज द क्यूएस बेस्ट स्टूडेंट सिटीज रैंकिंग 2023. और क्यूएस की जो मैं गल करा तो वर्ल्ड की टॉप यूनिवर्सिटी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 के अकॉर्डिंग केड़ी है, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यूनाइटेड स्टेट्स. सो मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यूनाइटेड स्टेट्स इज द टॉप यूनिवर्सिटी in the world as per QS World University Rankings 2023. Yes, Sanji, bilkul. Surjeet is the 103 rank hai, Mumbai. Next, dekho, agla question. Recently, Prime Minister Narendra Modi de dwara, Bangalore de vich, ek nama smart campus jada hai, इनॉग्रेशन उसकी की गई है. और ये जो स्मार्ट कैंपस है ये डिजिटलाइज्ड कैंपस है जिस दे विच सारियां सुपर स्पेशलिटी फैसिलिटीज दे नाल ये लैस कैंपस बनाया गया. और ये किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है? यस, यस हांजी रवि. किस कंपनी के द्वारा ए न्यू स्मार्ट कैंपस वो लॉन्च किया गया है? इस दी ऑप्शंस देख लो रजे, गूगल, बॉस्च, एप्पल एंड सैमसंग. सो द आंसर इज बॉस. सो बॉस्च एंड लॉम्बे लेंसेज है ना, इस दे द्वारा न्यू स्मार्ट कैंपस जड़ा है ये लॉन्च किया गया. बॉस के बारे में थोनू दसा, इट्स ए जर्मन मल्टीनेशनल इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजिकल कंपनी. सो इट्स अ जर्मन मल्टीनेशनल इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजिकल कंपनी. बॉस एंड लॉम्बे लेंसेज भी आते हैं. इट्स अ जर्मन कंपनी, इसने लॉन्च किया है न्यू स्मार्ट कैंपस इन बेंगलुरु. ओके चलो अगला क्वेश्चन देखो. रिसेंटली हु हैज बीन इलेक्टेड एज द 14th प्राइम मिनिस्टर ऑफ इजराइल. इजराइल देश है, इट्स अ मिडल ईस्ट कंट्री, ठीक है. और इजराइल की जो असी कैपिटल की गल करिए तो यरूशलेम इज द कैपिटल ऑफ इजराइल. और रिसेंटली 14th प्राइम मिनिस्टर किसमें इलेक्ट किया गया है? Yes. Yes. Yair Lapid. So Yair Lapid, ठीक है, एक कम्युनिटी पार्टी का लीडर है, कम्युनिस्ट पार्टी का,
and he has been elected as the 14th Prime Minister of Israel. It's a D. Next, dekho. Agla question. Har saal assi International Plastic Bag Free Day kadon celebrate karde haan? Tusi ajkal dekho dukaanan de utte plastic jehde lifafe hai oh ban kar ditte hai. Theek hai? Dukaandar kehnde hai ki tusi bhai apna karo thaila leke aao. Ta har saal International Plastic Bag Free Day kadon celebrate karta janda hai? Yes, it's a 3rd July. So 3 July nu celebrate kita janda International Plastic Bag Free Day. यानी कि इंडिया नू प्लास्टिक बैग फ्री करन दा जिम्मा जड़ा है वो सरकार ने लिया है। अगला क्वेश्चन देखो, रिसेंटली फैन कोड की है, इट्स अ लाइव कंटेंट स्पोर्ट्स स्टैटिक्स एंड ई कॉमर्स मार्केट प्लेस। सो ये ऐसा मार्केट प्लेस है जिरा के स्पोर्ट्स एक्टिविटीज स्पोर्ट्स जड़े है गारमेंट्स ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਪੋਰਟਸ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਕਿਸ ਨੂੰ ਨਵਾਂ ਬ੍ਰਾਂਡ ਐਂਬੈਸਡਰ ਫੈਨ ਕੋਡ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਯੈਸ ਯੈਸ ਇਟਸ ਅ ਰਵੀ ਸ਼ਾਸਤਰੀ ਸੋ ਰਵੀ ਸ਼ਾਸਤਰੀ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਅਪਾਇੰਟਡ ਐਜ਼ ਦ ਨਿਊ ਬ੍ਰਾਂਡ ਐਂਬੈਸਡਰ ਫਾਰ ਦ ਫੈਨ ਕੋਡ नेक्स्ट देखो क्वेश्चन पढ़ो ध्यान नाल रीसेंटली के इंडियन क्रिकेटर है जसप्रीत बुमराह ओना ने ब्रेन लारा जिहड़ा के वेस्ट इंडीज क्रिकेटर है उसका 19 सालों का रिकॉर्ड जिहड़ा है वह तोड़िया है किन्ने रनस तो यानी कि एक मैच दे विच सिंगल ओवर दे विच टेस्ट मैच दे विच सिंगल ओवर दे विच किन्ने रनस मार के उसने ब्रेन लारा वेस्ट इंडीज क्रिकेटर का रिकॉर्ड तोड़ दिता है तो ऑप्शंस जड़िया है वो मैं रखदा हां थोड़े सामने आ देखो सो व्हाट शुड बी द आंसर Yes. No, not 34. So, 29 runs da jada hai, e todya hai gaya. 29 run bana ke single over de vich. Ben Lara da jada hai, e todya hai. Yes, 29, Stuart Broad. मित्तल जी बिल्कुल सही है शालू थोड़ा जा गलत हो गया राजे चूक गए चलो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो इंडिया दा लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट जिहड़ा है वो किथे सेटअप किया गया है किथे इंस्टॉल्ड किया गया है यस इंडिया दा लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट जिहड़ा है वो किथे सेटअप किया गया है यस इट्स इन तेलंगाना बिल्कुल तेलंगाना दे विच ए लार्जेस्ट इंडिया दा फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट जिहड़ा है इट हैज बीन कमिशनड अगला क्वेश्चन देखो रीसेंटली केड़ी आर्म फोर्सेस ने एक ऑपरेशन ऑर्गेनाइज किया है जब कॉन्फ्रेंस कह लो ऑपरेशन कह लो कुछ भी कह लो जिसका टाइटल है सुरक्षा मंथन 2022 और किथे लॉन्च किया है जोधपुर राजस्थान दे विच और बॉर्डर ते कोस्टल सिक्योरिटी नु मद्दर नजर रखते हुए केड़ी आर्म्ड फोर्सेस ने ए सुरक्षा मंथन 2022 ऑर्गेनाइज किया है यस हां जी बिल्कुल सही आंसर इट्स अ इंडियन नेवी और आर्मी हां जी दसो राजे ओके okay.
Yes, बिल्कुल सही, Indian Army. बिल्कुल सही है, कईयां दे आंसर थोड़े लेट हो रहे हैं. No problem. So Indian Army ने recently organize किया है Operation सुरक्षा मंथन. अगला क्वेश्चन देखो, केडी टेक कंपनी नू रिकॉग्नाइज किया गया है माइक्रोसॉफ्ट पार्टनर ऑफ द ईयर अवार्ड्स 2022 नवाजा गया है. केडी टेक कंपनी नू फॉर द इनोवेशन एंड इंप्लीमेंटिंग कस्टमर सॉल्यूशंस. यस, माइक्रोसॉफ्ट पार्टनर ऑफ द ईयर अवार्ड. हां जी किरण जी, प्राउड टू बी इंडियन, तो इंडियन फ्लैग जरा है वो लाके भेज रहा है. Yes, it's HCL Tech, not TCS. So HCL, a tech company hai, jisnu Microsoft Partner of the Year Awards 2022 de naal nawazeya gaya hai. HCL Tech. Agla question dekho. Recently, government ne फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो दा रिसेंटली चेयरमैन केड़ा अपॉइंट किया है. किसने अपॉइंट किया गया एज चेयरमैन ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशंस ब्यूरो. हां जी राजे, क्या आंसर है 13th क्वेश्चन. यस, हां जी सुरजीत, बिल्कुल सही. भानु प्रताप शर्मा इसनू चेयरमैन अपॉइंट किया गया है फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो यानी कि FISB का. अगला क्वेश्चन देखो, रिसेंटली बेंगलोर इलेक्ट्रिसिटी कंपनी बेस्कॉम ने रिसेंटली केड़ी मोबाइल ऐप डेवलप की है जिड़ी कि थोनों इंफॉर्मेशन प्रदान करेगी about the EV charging stations in Bengaluru. यानी कि जे ए मोबाइल थोड़े कोले डाउनलोडेड होएगी ताई तुसी इलेक्ट्रिक व्हीकल जड़े है उना दे किन्नी चार्ज होया, किन्नी बैटरी बैकअप है गया, ता उस सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा. ता ए किस केड़ी ऐप है? So it's a B, EV Mitra app. इलेक्ट्रिक व्हीकल मित्रा ए मोबाइल ऐप जड़ी है ए डेवलप की गई है बेस्कॉम दे द्वारा. यस, बिल्कुल सही. नेक्स्ट देखो, रिसेंटली किसने लॉन्च किया 3 दिन का ग्रैंड हैकेथन. हैकेथन होंगे इट्स ए कॉन्फ्रेंस टाइप, ठीक है, ऑन एग्रीकल्चर डोमेन. एग्रीकल्चर दे नाल संबंधित ग्रैंड हैकेथन 3 दिन का यह लॉन्च किया है इन ऑर्डर टू प्रमोट द ओपन ई कमर्स नैटवर्क, ताकि एग्रीकल्चर मार्केटिंग नू असी कमर्शियल सैक्टर दे नाल डिजिटल तरीके दे नाल उसनू प्रमोट कर सकी. ता केड़ा मिनिस्टर है? यस, इसका आंसर बिल्कुल सीधा ही क्लियर हो जाना चाहिए. इट्स ए पीयूष गोयल. थोड़े को थोनों पता है कि यूनियन कमर्स एंड इंडस्ट्रियल मिनिस्ट्री है इन्हां दे कोले, ठीक है, और इन्होंने ए 3 दिन का ग्रैंड हैकेथन लॉन्च किया है. यस, बिल्कुल. अगला क्वेश्चन देखो, रिसेंटली स्टार हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी ने MOU साइन किया है किस कॉरपोरेट बैंक दे नाल फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इट्स हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स. स्टार हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी ने रिसेंटली किस एजेंसी, किस कॉरपोरेट बैंक दे नाल एग्रीमेंट साइन किया है कि वो हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट जिहड़े है वो प्लान देगी या देगा. यस, तो केड़ा बैंक है? उसके ऑप्शंस मैं थोड़े सामने आ देखो रख देना, इंडियन बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक, कैनरा बैंक, IDFC फर्स्ट बैंक. यस, दसो राजे केड़ा आंसर है.
Yes. It's a D. IDFC First Bank, they are Star Health Insurance Company ne MOU sign kita hai to provide the health insurance products. Next, dekho, recently pokerbazi.com, it's a gaming app, is the recently brand ambassador kis actor nu banaya gaya hai? pokerbazi.com, it's a gaming app. It's a Shahid Kapoor. Shahid Kapoor nu recently ace pokerbazi.com mobile gaming app the brand ambassador jada hai o appoint kita gaya hai. Agla question dekho, recently kis Indian personality nu UK de sarkar de dwara Shromani award de naal nawazeya gaya hai? Shromani award jada hai ए दिता गया है for her contribution to the field of arts, यानी कि कला दे खेतर दे विच UK दी सरकार दे द्वारा, ठीक है, ए शिरोमणि अवार्ड जिड़ा है और yes, it's मिचेल पुनेवाला. मिचेल पुनेवाला जिड़ा है इसनु शिरोमणि अवार्ड दे नाल नवाजिया गया है. और इत्थे मैं थोनू एक होर करंट अफेयर दस दवां, यूके दे जिहड़े पीएम सिगे बोरिस जॉनसन, उन्होंने रिजाइन कर दिता है, रिजाइन फ्रॉम द पोस्ट. नेक्स्ट देखो अगला अवार्ड, रिसेंटली तनुजा निसारी इन्हां नू आयुर्वेद रत्न अवार्ड दे नाल सम्मानित किया गया है, किस कंट्री दे द्वारा? आयुर्वेद रत्न अवार्ड देने नवाजा गया है किस कंट्री के द्वारा? तनुजा निसारी. यस, इट्स अ यूके, यूके की सरकार के द्वारा, यूके दे विच ऑल पार्टी पार्लीमेंट्री ग्रुप ऑन इंडियन ट्रेडिशनल साइंसेस है, एना ने इस सोसाइटी ने आयुर्वेद रत्न अवार्ड दे नाल सम्मानित किया है तनुजा निसारी. यस एग्जैक्टली, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं. अगला क्वेश्चन देखो, रिसेंटली किस पेमेंट प्रोवाइडर ने अनाउंस किया है इट्स टोकनाइजेशन सॉल्यूशन जिसका नाम है टोकन वॉल्ट, और ये ऑफर करेगा इंटरपोर्टेबिलिटी इन कार्ड टोकनाइजेशन, यानी कि तुसी अपने कार्ड नू तुसी पोर्ट करवा सकते हो, जिवें असी मोबाइल नंबर पोर्ट करवाने हैगे हैं, तां यह पेमेंट प्रोवाइडर केड़ा है जिसने टोकन वॉल्ट दी फैसिलिटी जिहड़ी है लॉन्च कीती है कि कार्ड दी पोर्टेबिलिटी हो सकदी है? यस, गुरपुर पान किसी टेस्ट दे विच अज अपने नाम दे विच ही कंफ्यूजन सीगे, किसी अपना नाम कट के फिर दोबारा लिख दिता. Yes, it's a D, cash free payments. So cash free payment, payment provider ne eh token vault chada hai, o launch kita hai gaya. Agla question dekho, Peter Brook ek kis personality, ajri personality hai, kede किस दे नाल किस प्रोफेशन दे नाल संबंध रखदी है, और रिसेंटली ए न्यूज़ दे विच रहे है क्योंकि इना दी डेथ हो चुकी है. पीटर ब्रूक, पीटर ब्रूक, yes,
इट्स अ डी थिएटर डायरेक्टर है ये, ठीक है, ए ब्रिटेन दे है, ही वाज एन इंग्लिश थिएटर डायरेक्टर एंड ही वाज रिसेंटली इन द न्यूज बिकॉज ही हैज पास्ड अवे, इन्हां दी डेथ हो चुकी है. Next, very important, Femina Miss India 2022. Is the taj, kisne pehnya hai, kedi sundari ne pehnya hai, Femina Miss India 2022. Yes. It's a Sini Shetty from Karnataka. So, Femina Miss India 2022. नेक्स्ट देखो, रिसेंटली किसने साइन किया है बैंक इंश्योरेंस पैक्ट, किस दे नाल, विद द हावड़ा बेस्ड पश्चिम बंगा ग्रामीण बैंक. सो पश्चिम बंगा ग्रामीण बैंक है, उस दे नाल किस कंपनी ने बैंक इंश्योरेंस पैक्ट जिहड़ा है वो साइन किया, यानी कि बैंक नू डुबण तो बचा लेना. एचडीएफसी वर्मा साहब तुसी आगे, बट एचडीएफसी लाइफ नहीं है, इट्स एसबीआई लाइफ. एसबीआई लाइफ दे नाल एक पैक्ट जो है इस साइन होया है, इट्स अ सी एसबीआई लाइफ. बैंक का इंश्योरेंस करना, अगला क्वेश्चन देखो, रिसेंटली एसबीआई कार्ड्स एंड पेमेंट सर्विसेज अनाउंस्ड दैट इट हैज एंटर्ड इनटू ए स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप विद द विच फाइनेंस कंपनी. सो एसबीआई कार्ड्स एंड पेमेंट सर्विसेज ने स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप दे नाल एंट्री की है, किस कंपनी दे नाल, किस फाइनेंस कंपनी दे नाल जॉइंट वेंचर प्रोग्राम सेट किया गया है एसबीआई कार्ड्स एंड पेमेंट सर्विसेज पे. यस यस, बिल्कुल सही, आदित्य बिरला फाइनेंस कंपनी दे नाल पार्टनरशिप की है, स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप फॉर द कार्ड्स, फॉर द अवेलेबिलिटी ऑफ द कार्ड्स एंड पेमेंट सर्विस प्रोवाइडिंग. नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रिसेंटली केड़ा फार्मर इंडियन इंटरनेशनल प्लेयर जिसने गोलकीपर दे तौर पे भूमिका निभाई है फॉर इंडिया इन द 1970s और इज दी डेथ हो गई है गोवा दे विच. यस, ओ केड़ा इंडियन इंटरनेशनल प्लेयर है, हाँ जी राजे, हाँ जी सुरजीत, बिल्कुल सही, ई एन सुधीर, इन्हां दी राजे बहुत अच्छे गोलकीपर सिगे हे. द स्पोर्ट्स दी दुनिया दे विच काफी अच्छा नाम इन्होंने कमाया है, और रिसेंटली इन्हां दी डेथ हो गई है. नेक्स्ट देखो, the very important, recently youngest speaker of Maharashtra Legislative Assembly and also became the youngest speaker ever in India, kisnu elect kita gaya hai, youngest speaker in India pehli vari, theek hai, kaun hai India the youngest speaker? Yes, बिल्कुल सही, राहुल नार्वेकर, यंगेस्ट स्पीकर इन द कंट्री.
Rahul Narvekar. अगला क्वेश्चन देखो, रिसेंटली केड़े फॉर्मूला वन ड्राइवर ने अपना रजिस्ट्रेट कीती है फर्स्ट फॉर्मूला वन, उसने ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2022 जीता है, पहली बारी खा यानी कि खाता खोल दिता आप कह दिए, तो कौन है इन्हों दे विच्चों? Yes, it's a Carlos Sainz. So Carlos Sainz जड़ी है ये Ferrari ब्रांड दे नाल डील कर दी है और ये स्पैनिश प्लेयर है रजे, स्पैनिश ड्राइवर, स्पेन नो बिलोंग कर दी है. So Carlos Sainz इसने पहली बार अपने जीतने की टीम बनाया. नेक्स्ट देखो, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक, ए बुक किसकी लिखी है और न्यूज दे विच रही है, गांधी एंड द चंपारण सत्याग्रह सिलेक्ट रीडिंग्स, ए किसका लिखा होया है? एज पूछी है राजे, उसकी एज 45 ईयर्स है. सो इट्स अ नहीं राजे, ए सुरंजन दास एज की एडिट कीती हुई है गी बुक के है. गांधी के बारे लिखी है, उसका चंपारण सत्याग्रह नु मेंशन कीता गया है. नेक्स्ट देखो, रिसेंटली केड़ियां दो स्टेटा ने बेस्ट परफॉर्मर्स दे तौर ते उन्होंने इमर्ज किया गया है इन द थर्ड एडिशन ऑफ स्टेट स्टार्टअप रैंकिंग 2021. सो स्टेट स्टार्टअप रैंकिंग 2021 दे विच केड़ियां दो स्टेटा ने बेस्ट परफॉर्मिंग परफॉर्मेंस जड़ी है वो प्रेजेंट की है और दे हैव बीन इमर्ज एज अ बेस्ट परफॉर्मेंस इन दिस रैंकिंग. केड़ी है? Yes, it's a Gujarat and Karnataka. So Gujarat and Karnataka, these two states have been emerged as the best performers. Next, अगला question देखो. Recently, Digital India Week 2022 का theme की है. Digital India Week का तो celebrate किता जान्दा है 1 to 7 July. ठीक है? ए डिजिटल वीक हैगा या और 2022 दा डिजिटल इंडिया वीक इज द थीम की है. यस, व्हाट इज द आंसर? इट्स अ यस. सी, कैटलाइजिंग न्यू इंडियाज टैकेड, कैटलाइजिंग न्यू इंडियाज टैकेड इज द 2022 theme of Digital India Week. Yes, Mittal Saab, bilkul sahi. Next, agla question dekho. Recently, Greenko company hai, isne sign kita hai MOU, kede IIT dinar, कि यह इंडिया का पहला डेडिकेटेड स्कूल फॉर द सस्टेनेबल साइंस एंड टेक्नोलॉजी ये लॉन्च करेगा, यानी कि केड़ी IIT दे नाल इसने जॉइंट वेंचर प्रोग्राम सेटअप किया है कि इंडिया का यह पहला स्कूल खोलेगा जिहड़ा कि सस्टेनेबल साइंस एंड टेक्नोलॉजी नू डेडिकेटेड होगा.
ऑप्शंस देख लो, आरे, आईआईटी दिल्ली, मद्रास, खड़गपुर एंड हैदराबाद। यस, बिल्कुल, आईआईटी हैदराबाद दे नाल ग्रीन को ने इस साइन किया है पैक्ट। अगला क्वेश्चन देखो, रीसेंटली टाटा पावर ने साइन किया है एमओयू किस स्टेट दे नाल कि वह इन्वेस्ट करेगी 3,000 करोड़ का प्रोजेक्ट जिस दे नाल सेटअप किया जाएगा सोलर सेल एंड मेड्यूल मैनुफैक्चरिंग यूनिट स्टेट के विच। 3,000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट करेगा। यस, टाटा पावर कंपनी, बी फास्ट, व्हाट विल बी द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन? यस, बिल्कुल, हां जी किरण जी, बिल्कुल सही, तमिलनाडु दे विच ए जिहड़ी हैगी आ सोलर सेटअप, सोलर सेल्स प्लस मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इस सेटअप की जाएगी। अगला देखो, रीसेंटली केड़ी स्टेट गवर्नमेंट ने एमओयू साइन किया है विद द आईजीएसएस वेंचर्स फॉर एस्टैब्लिशिंग सेमीकंडक्टर पार्क। सेमीकंडक्टर्स पार्क स्थापित किए जा रहे हैं और केड़ी स्टेट गवर्नमेंट ने एमओयू साइन किया है आईजीएसएस के नाल। यस, यस, सो आईजीएसएस वेंचर इट्स अ टेक कंपनी, ठीक है, और रिसेंटली इसने तमिलनाडु दे नाल एएमओयू साइन किया है कि सेमीकंडक्टर पार्क जड़ी है उन्हें स्थापित करेगी। नेक्स्ट देखो, रिसेंटली केड़ी ऑर्गेनाइजेशन ने कंडक्ट किया है मेडन फ्लाइट ऑफ द ऑटोनॉमस फ्लाइंग विंग टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर। Yes, which organization recently conducted the maiden flight of the autonomous flying wing technology demonstrator? Automatically, ऐसे पक्के जरे है उछलेंगे। Yes, Ravi. की आंसर होना चाहिए इसका? Yes, it's a DRDO. So DRDO, Defense Research and Development Organization, इसने एक कंडक्ट किया है। Not ISRO, it's a DRDO. Next, देखो, recently केड़े players ने gold medal जीते हैगे आ at the inaugural Elorda Cup in Nur Sultan, Kazakhstan दे विच। Gold medal जीते हैगे आ केड़े players ने? Yes. Elorda Cup जिड़ा है ये wrestling दे नाल deal कर दा, ठीक है? और केड़े wrestlers ने gold medals जीते हैं गया इस tournament जिड़ा कि कजाकिस्तान दे विच होया है।
ਤਾਂ ਇਸ ਦੀਆਂ ਆਪਸ਼ਨਸ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦਾ ਆ ਦੇਖੋ ਇਸ ਦੀਆਂ ਆਪਸ਼ਨਸ ਯੈਸ ਕਿਹੜਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਰੈਸਲਰਸ ਨੇ ਦੋ ਰੈਸਲਰਸ ਨੇ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤਿਆ ਹੈ Yes, it's a D. D. Alfia Pathan and Gitika ne. These two Indian wrestlers, inna ne gold medal jitte raje Ace Wrestling Championship te vich. Next, dekho. Recently, CBSC board ne ek CBSC exam activities launch kiti hai. Theek hai? ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਪੋਰਟਲ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਵਨ ਸਟਾਪ ਪੋਰਟਲ ਔਰ ਉਸ ਪੋਰਟਲ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸੀਬੀਐਸਈ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰੇਗਾ ਇਹ ਪੋਰਟਲ ਵਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਨੇਮ ਆਫ ਦਿਸ ਵਨ ਸਟਾਪ ਪੋਰਟਲ ਹਾਂਜੀ ਰਾਜੇ ਕਿਹੜਾ ਆਨਸਰ ਵਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਨੇਮ ਆਫ ਦਾ ਪੋਰਟਲ Yes, it's a Pariksha Sangam. Pariksha Sangam. Is it through bachyaan di mental development jadi hai, usnu bhi yakini banaya jayega. So it's a Pariksha Sangam. Next, dekho. Recently, Prime Minister ne Andhra Pradesh te vich 30 foot tall bronze statue jada hai, usdi inauguration kiti hai. ਔਰ ਕਿਸ ਫਰੀਡਮ ਫਾਈਟਰ ਦੀ ਜਿਸਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅਲੂਰੀ ਸੀਤਾਰਾਮਾ ਰਾਜੂ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਫਰੀਡਮ ਫਾਈਟਰ ਹੈ ਇਹ ਇਹ ਕਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦੇ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਇਹ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦੇ ਹੈਗੇ Yes. Hanji Raji. It's a Manyam Rebellion a freedom fighter hai so Manyam Rebellion jehde hai ek tukdi sigi vidrohiyan di jis de naal eh sambandh rakhde sige bhai answer karya karo agla question dekho recently RBI ne monetary penalty payi hai 1 crore di for the non-compliance with the certain directions theek hai ke KYC directions unhone follow nahi karwayi hain aur uste karan 1 crore di monetary penalty pa ditti hai kis bank de utte aur options tode samne aa dekho Yes, it's IndusInd Bank. IndusInd Bank ne us te penalty payi gayi hai RBI de dwara. Okay? Next, agla question dekho. Recently, Aviva India, the MD te CEO kisnu appoint kita gaya hai? Aviva Life Insurance Company है
हाँ जी बिल्कुल सुरजीत जी, यस सो आंसर इज असीत रथ. Asit Rath, he has been recently appointed as a CEO and MD of Aviva India. Next, dekho, mathematics di field de vich ek prize ditta janda hai aur usda naam hai Fields Medal aur 2022 da eh top mathematician prize kisnu ditta gaya hai? Kisnu ditta gaya hai? Yes. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਰਾਜੇ ਮਾਰੀਆਨਾ ਵਿਜ਼ੋਫਕਾ, ਹੂਗੋ ਡੋਮਿਨੀ ਕੋਪੇਨ, ਹਿਊਨ ਹੂ, ਜੇਮਸ ਮੈਨਰਡ, ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹ ਟੌਪ ਮੈਥਮੈਟਿਕਸ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਫੀਲਡ. ठीक है सारिया नु. यस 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 इट्स अ ई सारिया नु. नेक्स्ट देखो वर्ल्ड जूनोसिस डे असी हर साल कदों सेलिब्रेट करते हैं. जूनोसिस की होंगे? जूनोसिस इज एन इन्फेक्शियस डिजीज जिड़ी के ट्रांसमिट होंगी है एनिमल्स टू ह्यूमन बींग्स. सो इट्स अ इन्फेक्शन. सो हर साल असी जूनोसिस डे जिहड़ा है वो सेलिब्रेट करते हैं 6 जुलाई. इट्स ऑफ 6 जुलाई. अगला क्वेश्चन देखो. रीसेंटली इस बुक का ऑथर कौन है? इज द टाइटल है बुक का माइंड मास्टर विनिंग लेसन्स फ्रॉम द चैंपियंस लाइफ. एक किस दे द्वारा बुक लिखी गई है? किसके द्वारा यह बुक लिखी गई है? इस दी ऑप्शंस में आगे कर देना. आलो इट्स अ सुजैन निनान. सुजैन निनान ने ये बुक जड़ी है लिखी है लेसन्स फ्रॉम द चैंपियंस लाइफ. It's A, Suzanne Nilan. Next question dekho, agla. Recently, kedi state ne top kita hai in the state ranking for the implementation of National Food Security Act, Ration Shops de dwara. राशन दुकाना दे थ्रू उसने इस नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट नू इंप्लीमेंट करन दी रैंकिंग दे विच टॉप केड़ी स्टेट ने किता है? ऑप्शन दे तू वाड़ी. यस इट्स एन ओडिशा. सो ओडिशा हैज टॉप टू इंप्लीमेंट दिस एक्ट थ्रू राशन शॉप्स. अगला क्वेश्चन देखो. रीसेंटली यूनाइटेड मिशन ने साउथ सुडान दे विच ए मिशन तोरिया है और फोर्स कमांडर उसका मिशन का किसनों अपॉइंट किया गया फॉर द यूएन मिशन इन साउथ सुडान? सो यूएन ने मिशन भेजा साउथ सुडान दे विच और उसका फोर्स कमांडर किसनों अपॉइंट किया गया है? ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਵਾਂ ਕਿ ਸਾਊਥ ਸੁਡਾਨ ਇਜ਼ ਦ 193rd ਮੈਂਬਰ ਕੰਟਰੀ ਆਫ ਯੂਐਨ.
Yes, Lieutenant General Mohan Subramanian is no force commander de taur te appoint kita gaya. Yes, next question dekho. Recently South Indian Bank ne agreements kehdi state de Forest and Wildlife Department de naal sign up kita hai South Indian Bank ne to enable the digital collection of payment. Yani ki utho collect karni payment digitally, yani ki tusi digitally payment karke kar sakde. Yes, so answer is Kerala. So Kerala state de naal South Indian Bank ne is sign kita hai, theek hai, Kerala de Forest and Wildlife Department de naal to enable the digital payment. Yes, it's a deep Kerala. Yes. Next, dekho, recently, kedi Indo-American ne top de nede ranking de vich hissa liya hai. Yani ki Forbes de dwara America's richest self-made women di suchi jari kiti hai. Aur top de nede hai kedi Indian American. उस दिया मैं ऑप्शंस थोड़े सामने रख देना, आ देख लो केड़ी ऑप्शन है राजे. It's a A, Jayashree Ulal. Jayashree Ulal, A, Forbes de dwara, America de dwara, American richest self-made women di suchi de vich, it top de nede tere hai. She is the founder of Arista Networks. A founder hai Arista Networks di. Okay. अगला क्वेश्चन देखो. रीसेंटली केड़ी ऑर्गेनाइजेशन ने डिवेलप किया है नेशनल हेल्थ क्लेम्स एक्सचेंज एज अ डिजिटल प्लेटफॉर्म टू सेटल हेल्थ क्लेम्स. यानी कि हेल्थ क्लेम्स नू सेटल करन दे लई ए प्लेटफॉर्म जड़ा है ए लॉन्च किया है. किसने, किस ऑर्गेनाइजेशन ने? Yes, IRDAI, Insurance Regulatory Development Authority of India. Insurance Regulatory Development Authority of India. IRDAI ne a develop kita hai. National Health Claim Exchange. Next question dekho. Recently, kedi university ne MOU sign kita hai with the Dronacharya Aerial Innovations Private Limited de naal ki aur remote pilot training center jadi hai drone flying skills impart karan de layi ਉਹ ਸੈੱਟ ਕਰੇਗੀ. ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਡਰੋਨ ਕਿਵੇਂ ਚਲਾਉਣਾ ਆ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਦੱਸਿਆ ਜਾਏਗਾ. ਸੋ ਕਿਹੜੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੇ ਸਾਈਨ ਕੀਤਾ ਦਰੋਣਾਚਾਰਿਆ ਇਸ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਲਿਮਿਟਿਡ ਦੇ ਨਾਲ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਦੱਸੋ. ਯੈਸ, ਡਿਫੈਂਸ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ, ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਰਕਸ਼ਾ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ. चलो नेक्स्ट देखो. वेरी इंपॉर्टेंट,
रीसेंटली प्राइम मिनिस्टर दे मंत्री मंडल दे विच्चों दो बंदियां ने रिजाइन कर दिता है। किड़े किड़े? एक ता मुख्तार अब्बास नकवी, ठीक है, इन्हां दे कोले सीगी माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री, ठीक है, ते दूसरे सीगे रामचंद्र प्रसाद, इन्हां दे कोले सीगी स्टील मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री ऑफ स्टील। ये दोनों ने रिजाइन कर दिता और इन्हां दोनों मिनिस्ट्रियां दा जिहड़ा चार्ज है वह किदे कोले चले गया? स्मृति ईरानी एंड ज्योतिरादित्य सिंधिया दे कोले। Yes. Last question. Recently, केड़े बैंक ने renew किता है MOU with the Indian Air Force दे नाल for the defense salary package scheme? तो ये MOU जिहड़ा है ये किता नहीं गया, इसनू renew किता गया है Indian Air Force दे नाल, ताकि जिहड़े एयरफोर्स के परसोनल्स हैगे आ उन्हां नूं डिफेंस सैलरी पैकेज स्कीम के तहत पैकेज दिता जा सके सैलरी। यस, केड़ा बैंक? यस, गुरकीर्तन, SBI बैंक। यस, सो ये सीगे इंपॉर्टेंट इस वीक दे करंट अफेयर्स। हाँ जी राजे, किवें दा लग्या थोनू सैशन? तो जे थोनू अच्छा लग्या होवे तो लाइक करो, ठीक है, कमेंट बॉक्स के विच आके कमेंट करो और साडे चैनल नू सब्सक्राइब करो।